नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में जिसका नाम है ऑल इन वन सॉल्यूशन इन हिंदी। दोस्तों मैं हूं नीरज आर्य। दोस्तों आज हम बात करेंगे पशुओं के अंदर कफ की समस्या यानी खांसी जुकाम की समस्या बार बार दर्शकों की मांग पर मेरे को आती है कि सर वीडियो बनाइए, कोई इसमें क्या क्या मार्केट में अवेलेबल है, मेडिकल स्टोर पर हमें कौन कौन सी दवाइयाँ मिल जाती हैं, इनकी खुराक भी बताइएगा, इनकी मात्रा बताइए, मतलब जिसके बारे में बात करेंगे। फिर आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब करें यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और साथ में घंटी के निशान को भी दबा दें। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों निमोनिया, जैसे मौसम बदल रहा है, सर्दी आने लगी है, तो निमोनिया, कफ की समस्या, खड़खड़ाहट की समस्या पशुओं के अंदर आप देखी गई है। आपका कुत्ता, बिल्ली और सूअर, बकरी, भेड़, छोटा बछड़ा कोई भी हो सकता है। तो उसके लिए आज हम बताएंगे आपको दवाइयाँ, तो उसके बारे में हम बताएंगे आपको दवाइयाँ। तो सबसे पहले बात करेंगे जैसे निमोनिया, कफ, बलगम और सांस संबंधी बीमारियां जब हो जाती हैं तो इसमें बलगम बहुत बनता है, तो उसके अंदर चूरन आता है। तो चूरन जो का नाम है कैफलोन। तो कैफलोन चूरन जो है इंडियन हर्ब्स कंपनी का है, तो इसको आप ले सकते हैं। कुत्ते को 2 से 4 ग्राम दे सकते हैं, और घोड़े का बच्चा है तो 6 से 12 ग्राम दे सकते हैं, सुअर का बच्चा है तो ये उपाय आप कर सकते हैं। और बकरी के लिए भी आप 2 से 4 ग्राम बकरी को भी दे सकते हैं, 2 से 3 बार ये चूरन दे सकते हैं। इसका बहुत बढ़िया काम है। यदि बड़े पशु हैं तो बड़े पशु को जो है 30 से 40 ग्राम आप इसको दे सकते हैं, दिन में 2-3 बार दे सकते हैं। इसकी जो पैकिंग आती है वो 100 ग्राम की आती है, इंडियन हर्ब्स कंपनी के नाम से ये होती है। अगली दवाई के बारे में बात करेंगे। अगली दवाई बेस्ट दवाई होती है जिसका नाम है कैट कफ। कैट कफ एक चटनी की तरह होती है, तो चटनी जो है पशु को चटानी होती है। आपको ये जुकाम के अंदर, खांसी, निमोनिया, सांस संबंधी जो समस्या होती हैं उसमें ये अवलेह आता है, यानी चटनी आती है। ये चटनी आप 5 से 6 ग्राम अपने पशु को, ये छोटा कुत्ता है, कुत्ता बच्चा है मतलब, तो 2-3 ग्राम, बड़ा है कुत्ता तो 5 से 6 ग्राम दे सकते हैं। और भेड़ बकरी की बात करें तो 10 से 15 ग्राम ये चटा सकते हैं आप। 3 बार ये आपको दवाई देनी है। घोड़ा है या बड़ा पशु है, गाय भैंस है, तो 25 ग्राम, 30 ग्राम, ज़्यादा से ज़्यादा 50 ग्राम ये चटनी 3 बार दे सकते हैं। कैट कफ, और ये कैटिल रेमेडीज कंपनी की है। और पैकिंग इसकी बात करेंगे तो 250 ग्राम की पैकिंग भी आती है, 1 किलो की भी आती है, छोटी पैकिंग 100 ग्राम की भी आती है। तो यह आप कर सकते हैं। तो यह उपाय है पशुओं के अंदर। हमने बताया आज आपको खांसी, जुकाम और निमोनिया की समस्या जो है, जैसे मौसम बदल रहा है उसके लिए, तो यह उपाय आप कर सकते हैं। कंपनी का नाम भी आपको बता दिया है, किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएंगी। दोस्तों वीडियो कैसी लगी लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। फेसबुक पेज हमारे चैनल के ऊपर आता है और अबाउट के अंदर भी आता है, तो फेसबुक पेज लाइक जरूर करें जिससे आपको अपडेट मिलती रहेंगी। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।